पिछले सप्ताह समझौता एक्सप्रेस का जो ब्लास्ट 2007 में हुआ था उसमें पंचकुला अदालत का फैसला आया था। कल जो उसकी विस्तृत जजमेंट थी वो सामने आई है, वो रिलीज की गई है और आज के कई समाचार पत्रों में छपी भी है। और 2007 के बाद एक बिल्कुल स्पष्ट था कि यूनाइटेड स्टेट्स का जो स्टेट डिपार्टमेंट था वो बार बार हमें सूचनाएं देता था कि कौन सही मायने में आतंकवादी हैं जो उस घटना में शामिल थे, उनके नाम भी थे। यूनाइटेड नेशंस प्रस्तावना में भी कुछ लोगों को आतंकवादी उसी आधार पर कहा गया था। लेकिन उस लाइन पे तहकीकात करने के बाद अलावा किसी प्रकार से, क्योंकि हिंदू टेरर की एक थ्योरी थी और ये हिंदू आतंकवाद का एक नारा कांग्रेस ने दिया था वोट बैंक के लिए और उसको पूरा करना था, तो कई केसों में उन्होंने फर्जी एविडेंस के बेस पे ये थ्योरी बनाई थी। अंत में तो हर मुकदमे में अदालत को निर्णय करना पड़ता है कि शहादत गवाहियां कितनी आई हैं, एविडेंस कितनी आई है उसके बेस पे। शायद इसी का ही परिणाम है जो आज तक हिंदुओं को आतंकवादी मान रहे थे अब धर्म के प्रति अपनी श्रद्धा दिखलाने में लगे हैं, क्योंकि लोग इस प्रकार के शब्द पूरे समाज को आतंकवादी बतला देना कभी बर्दाश्त नहीं करते। ये जजमेंट मैं देख रहा था और इसके जो उपयुक्त पैराग्राफ्स हैं अंग्रेजी में हैं वो हम लोग पार्टी की साइट पे भी डाल देंगे ताकि आपको मिल जाएं। इसमें जो न्यायाधीश जिन्होंने फैसला दिया है मैं केवल 4-5 पैराग्राफ पढ़ देता हूं। As a corollary to the aforesaid discussion, this court is of the considered opinion that the prosecution NIA has miserably failed to prove the charges against the accused Naba Kumar Sarkar, Alias Swami Asimanand, Lokesh Sharma, Kamal Chauhan, etc. I have to conclude this judgment with deep pain and anguish, as a dastardly act of violence remained unpunished for want of credible and admissible evidence. There are gaping holes in the prosecution evidence and an act of terrorism has remained unsolved. Uske ilawa, a court of law is not supposed to proceed on popular or predominant public perception or public discourse of the day, but ultimately has to appreciate the evidence on record and arrive at a conclusion on basis of the relevant statutory provisions and settled law applicable thereto. In the present case, there is no evidence regarding any agreement to commit the crime amongst the accused persons. There is no evidence regarding any meeting of minds between the accused to commit a crime. No concrete oral, documentary or scientific evidence has been brought on record to connect the accused facing the trial with the crime in question. There is not an iota of evidence to make any motive on the part of the accused to indulge in the crime. Investigative agency, very strangely, has not even bothered to conduct a test identification parade of suspects. ये 2007-8 में जब उनको गिरफ्तार किया था ये तब करनी चाहिए थी। However, again, prosecution has not brought an iota of evidence to establish such facts, neither any call detail record CDRs of any mobile phone nor any other evidence has been brought. This court has not got an opportunity to look into a vital piece of evidence because the entries of the handwriting of passengers might have got compared with the handwriting signatures of suspects, thereby proving a vital clue of their involvement. Ye bhi nahi kiya inhone. Again, no evidence on this regard has been brought on record. In the evidence absence of any credible and admissible evidence, this court cannot put a stamp of approval on the version of the prosecution.
a criminal element belonging to any particular religion caste cannot be protected as representatives etc. बाद में उन्होंने अपनी उस पर conclusions दी हैं. इससे क्या निकलता है कि सारी investigation 2007-8-9 में हो गई. इन accused को आपने 10-10 साल से जेलों में रखा हुआ है. उसके बाद आपने चार्जशीट फाइल कर दी. उसी चार्जशीट में जो गवाह थे, जो एविडेंस आपने ली, उसकी एविडेंस शुरू हो चुकी थी, ट्रायल चला. जो आपने आरंभ में गवाहियां बनाई थी और दस्तावेज दिए थे, उसी के बिहाफ पे चला. और जज ने कहा ये कोई एविडेंस नहीं है, इट्स अ केस ऑफ नो एविडेंस. यूपीए और कांग्रेस के कार्यकाल में जहां कोई एविडेंस नहीं है वहां पूरे हिंदू समाज को कलंकित कर देना हिंदू टेरर की एक थ्योरी पैदा करके, यह इतिहास में पहली बार हुआ है. और इस प्रकार से 3-4 मुकदमे इस तरह के बनाए, उनमें से एक भी टिक नहीं पाया. इसकी जिम्मेवारी कौन लेगा? इसकी जिम्मेवारी स्पष्ट रूप से यूपीए और कांग्रेस के नेतृत्व से है. और मैं मानता हूं कि समाज, और केवल एक समाज नहीं सभी समाज, उनको माफ नहीं करेंगे. मरने वाले तो आम लोग थे, इनोसेंट लोग थे. अब उनकी जान चली गई, जो सही मायने में कल्प्रेट्स थे उनकी तरफ आप गए नहीं, मासूमों की जान चली गई. और हिंदू टेरर की एक राजनीतिक थ्योरी बनाने के लिए आपने गलत लोगों को पकड़ लिया. तो इस परिस्थिति में मुझे लगता है कि जजमेंट के ये डिटेल्ड तर्क हैं इसमें दिए गए, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है. और इसलिए पार्टी इसको नेट पे डाल देगी आपकी सहूलियत के लिए. धन्यवाद.